तुम्हें हमारी पड़ोसन कैसी लगती है? कहीं इसने मुझे उसके साथ घूमते हुए तो नहीं देख लिया? नहीं नहीं, ये तो घर पे थी। ये मैं भी पागल हूँ। मैं पराई औरतों को नहीं देखता। कल उसने एक साड़ी पहनी थी, बड़ी महंगी लग रही थी। शर्मा जी दिलाए होंगे। और परसों भी एक बहुत महंगा सूट पहना था। शर्मा जी कितना ध्यान रखते हैं अपनी बीबी का। और पता है शर्मा जी। अरे क्या शर्मा शर्मा लगा रखा है? शर्मा कितनी औकात है, 10,000 की साड़ी दिलाएगा। और परसों वो जो सूट पहनी थी ना, ब्लू वाला, हाँ, वो भी मैंने।